17 भाव हो, नोट कर लीजिए आप लोग। अब गीत पे ध्यान दीजिए। 17 भाव की माता का नाम बिघनी था और नर्मदा के किनारे महेश्वर नाम का नगर में वो निवास करता था। भैया जी ने 17 भाव वाली कथा गाया और मेरा था वो मुनि कौन है, तो देखिए निगम थोड़ी बहुत टिप्पणी करें। मेरा वादा है चाहे जितनी ताकत लगा ले आगे हमारा प्रसन्न न पाई, यह गारंटी हमारी कि हमारे संगे रहा वाले हमें तीर मारे हैं। कहना है इन्होंने 17 भाव की कथा गाया, मैंने बताया कि नहीं बताया। महेश्वरी नाम का नगर था वो और नर्मदा के किनारे है। आइए चर्चा की ओर कहना है। और अलग से बना के गीत नहीं, विश्वकर्मा का गाऊंगा। त्योहार विश्वकर्मा का है, रात भर जो गीत होगा विश्वकर्मा की होगा। कहना है कथा यही भांति बढ़ी रामा, कथा यही भांति बढ़ी रामा, अरे आगे का लगाई बिहार कथा यही भांति बढ़ी रामा, अरे आगे का बिहार कथा यही भांति बढ़ी रामा, आगे का बिहार कथा यही भांति बढ़ी कहना है सुमेरा गुरु गणेश मातकार हो बनाई, सब भैयन का सूर्य कथाया विश्वकर्मा जी बहुत दुखी है पहाड़ नयन आज विश्वकर्मा जी जा रहे थे 3 चीज ढूंढने के लिए। रास्ते में जो मुनि बैठे हैं वो मुनि पूछा कि आप क्यों परेशान हैं। आज विश्वकर्मा विनती करते हैं। तो देखिए मुनि है कौन, रहे मुनि शंभु आप विश्वकर्मा स्तुति सर्वमुख प्रकटे हैं। वो जो मुनि रास्ते में बैठे थे भोले बाबा थे। आज विश्वकर्मा ने बड़ा स्तुति पूजन किया तो प्रकट हो गए, कहा वरदान मांग लीजिए। 3 चीज मांगे दई दीजिए, कहे आज समझा। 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 चलिए आयो
और चोली और खिराव उड़ान खटोला उनको कहा दिया। लेकर के विश्वकर्मा जी ने अपने गुरु और गुरु माता को और गुरु के पुत्र को दे दिया। दे करके अपने नगर को जब वापस आते हैं तो देखिए होता क्या है। कई कई तीनों चीज विश्वकर्मा भवन को आई और नारी धिरवी जाई रहे वेद बता और नारी विश्वकर्मा कुछ बात नहीं हुई गई और नारी गवे गुस्साए और कहा तुमका छोड़ी हम क्या गए कहा तुमका छोड़ी लाल बड़े भैया श्री राम की पावन धरती से 51 रुपया का दान है। माँ भवानी के कल्याण बोले सच्चे दरबार की। आज विश्वकर्मा बाबा गुरु को गुरु माता को दे करके समान गुरु दक्षिणा में जब वापस आ गए, आज पत्नी में विश्वकर्मा भगवान की पत्नी विश्वकला में कहुआ सुनवा हो गया। जब लड़ाई हो गई तो आज देखिए विश्वकर्मा भगवान को नारी छोड़ करके ब्रह्मलोक ब्रह्मा जी के पास जाती है। तो कवि ने लिखा क्या है, पिया पति का पहुंच ब्रह्माधिक अरे बीत गए समय रहो अरे नारद बाबा विश्वकर्मा धीर आए और कहला आगे समझा घर मालिक भैया हैं और भैया के द्वारा 21 रुपए का दान है। बोलिए कन्हैया भगवान की। आज ब्रह्मा जी
विश्वकर्मा के पास, यानी विश्वकर्मा के बाद नारद जी का आगमन हो गया। नाथ बाबा कह रहे हैं विश्वकर्मा भगवान से कि ये विश्वकर्मा भगवान अपनी पत्नी को जाकर के ब्रह्मलोक से बुला लाइए। तो विश्वकर्मा ने कहा कि मेरी पत्नी कहीं गई ही नहीं है। तो कहा पत्नी तो ब्रह्मा जी के यहाँ तुम्हारी है। तो देखिए विश्वकर्मा जी वहां दिखाते क्या है, जैसे नारी का रूप नारी बनाई, नारद बाबा ना पाए जान सुनो तुम भैया। ये राजा सत्रवा अर्जुन वाली कथा ना है, पेवर विश्वकर्मा कथा गए थे फटाफट विश्वकर्मा का और करिएगा। जैसे मेहरवा विश्वकर्मा बाबा की रहे उसी तरह की नारी विश्वकर्मा जी ने एक मूर्ति बना के तैयार कर दिया। और ये चीज विश्वकर्मा सिवा नारद नहीं जान पाए कि ये हमारी विश्वकर्मा की पत्नी है कि मूर्ति आए। देखे रूप नारद मन सोचे और गए ब्रह्मा के पास, और वहां पर देखई नारी भैया मोर बहुत रहे घबराई कथा यही भाग बढ़ी नाथ बाबा ब्रह्मा के पास गए, लेकिन याद विश्वकर्मा जी की औरत हिया है। तो कहने हुआ को आए। अब नारद के शंका हो गई। नारद जी ने कहा कि यह तरीके में हुआ हुआ यूं नहीं जाता मूर्ति आएगा। विश्वकर्मा भगवान बड़े प्यार से का बना तैयार कर दे। अब यह बात बता दे हुआ विश्वकला से कि चलिए तुम्हारे सौतन हुआ ले आए, तुम्हारे इंद्र की आग मेहरुआ हुआ है। अब जब मेहरुआ जाए इसकी दूसरा लाया तो कोई बर्दाश्त नहीं है। आज वो नारी चल लेती विश्वकर्मा भगवान की, और जब घर को पहुंचती तो देखिए होता क्या है। सोच नारी अस बचन अरे सौतनी पति लई आई, नारी तत्काल रहन भैया। वह सोची जा ऐसा तो नहीं हमारे मन को असल में हुआ ले। नारद कहीं पक्का तुम्हारे तरीके हुआ है। आज इतनी वासना तो चल देती है, और जाकर के उस मूर्ति को देखती तो करती क्या है, अब बड़े जोर से तुरन लागी, और वही मूर्ति उठाई से हथौड़ा तुरे ला के सिका मारी डारा, और पेट फाट चबका भैया मोरे भवई का जनक बात कथा यही बात बढ़िया।
से देख के विश्वकर्मा की नारी आती है कहीं सौतन लाए हमारे रह जा कोई 28 हथौड़ी लोहा तूड़े शुरू कर जब तूड़े ला के मूर्ति भरभरा गिरी है तो पेट जब फट तो वहां पे एक घटना घट गई बड़ी मार्मिक घटना है ताकत लगा ले लखनऊ वाले मूर्ति टूट जब गिरी अरे घटना घट गए भाई ऐसी घटना घटी रहना हम सब अरे ललना ये कतबई तो जन्मा वही मूर्ति से आए वही ललना का नाम सभा मत हो बताई हो धीरे सभा मत हो बताई हो धीरे आज जब मूर्ति टूट गई उस मूर्ति के शरीर से एक पुत्र उत्पन्न हो गया एक बेटा जन्म ले लिया वो बेटा उत्पन्न हो गया तो अंतिम में कवि ने लिखा उस बेटे का क्या नाम रखा तो अंतिम में कहना समय को देखते हुए तुम कथा रसधार रस रहो सुनाई अरे गुरु है राम छानी सुंदर जान यही हम हो रहे दिवाई सखन भैया हम हो रहे दिवाई सखन भैया अरे हमारी जाति यही रखा यही भान बहीरा हमारी जाति यही रखा यही भान बहीरा का समापन है और भैया ने भी एक कट्टिस गाया था कि सतयुग में एक नारी आई